સુરત શહેરમાં ફરી એકવાર શરમસાર કરતી ઘટના સામે આવી છે આઠ વર્ષની દીકરી સાથે દુષ્કર્મનો પ્રયાસ નરાધમની પોલીસે કરી ધરપકડ સુરત ફરી કરતી ઘટના સામે આવી છે આઠ વર્ષની દીકરી સાથે દુષ્કર્મનો પ્રયાસ નરાધમે ચોકલેટની લાલચ આપી બાળકીને અવાવરૂ જગ્યાએ લઈ ગયો હતો જ્યાં તેની સાથે ગંદુ કામ કરી રહ્યો હતો પાડોશી મહિલાની નજર પડતા મહિલાએ બુમાબૂમ કરી चुंगाल चुंगालमाथी बाळकी भागी छुटता बाळकी पिंखाती बची गई महिलानी सतर्कता थी बाळकी बची गई माता-पिताई वेसो पुलिस मथके नधावी फरियाद फरियादना आधारे पुलिसे नराधमनी करी धरपकड सूरत शहर में वेसो पुलिस स्टेशन की हद में जो एसएमसी आवास है सूडा आवास वहाँ पे एक 8 साल की बच्ची अपने परिवार के साथ रह रही है तो वहीं पे रहने वाले एक व्यक्ति सैलाब झाकरी यादव ये तीस साल से सूरत शहर में रह रहा है और दस साल से ये भी एस एम सी आवास वैसू में रह रहा है और मूल रूप से गोरखपुर यूपी का रहने वाला है पत्थर की घिसाई का यहाँ पर काम करता है और इसने बच्ची नीचे खड़ी थी दोपहर में एक बजे के आसपास तो चॉकलेट देने के बहाने से सी सीढ़ियों में ले जाके उसके साथ गलत तरीके की हरकत कर रहा था तो एक पड़ोस की रहने वाली एक लेडी ने देखा और उसने आवाज़ लगाई बच्ची का नाम लेके ज़ोर से तो बच्ची उससे छूट के और नीचे आ गई और बाद में ये लोग पुलिस स्टेशन में आए अभी आरोपी को पुलिस स्टेशन में लाया गया है उससे पूछताछ चल रही है और एफ ड्राफ़्ट की गई है उसके खिलाफ़ में पॉक्सो एक्ट जुनाइल जस्टिस एक्ट और बी एन एस की कलम के तहत एफ आई आर की जा रही है और अभी आगे की पूछताछ चालू है पर जो पड़ोस की लेडी थी उनकी अवेयरनेस की वजह से उनकी हिम्मत की वजह से एक गंभीर अपराध होते हुए बचा और अभी हम बच्ची से भी पूछताछ कर रहे हैं और आरोपी से भी पूछताछ चल रही है